To demonstrate some phenomenon which takes place in our day-to-day life. Hello? The phenomenon are reflection of light and the second, that is refraction of light. Can anyone say due to which nature of light these phenomenon takes place in our day-to-day life? Particle nature. The particle nature of light, due to the particle nature of light, this phenomenon takes place in our day-to-day life. And using the particle nature of light, we can explain these two phenomenons. And what is the another nature of light? Wave nature. That is the wave nature. Using wave nature, which phenomenons of light can be explained? Have you any idea? Polarization. Diffraction. Yeah, it's right. Any other who want to say any idea about the polarization? You don't have. Okay, no matter. This is the topic of plus two, hana? Yeah. And there is another phenomenon, that is interference of light, which can also be explained on the basis of wave nature of light. So these are the some phenomenons which can be explained using the particle or the wave nature of light. Today we are here to demonstrate the particle nature of the light, and we have to demonstrate what? The reflection of light as well as the refraction of light. So one by one we will demonstrate. First of all, we will demonstrate the reflection of light. What is the reflection of light? Bouncing back of light. Bouncing back of light is known as reflection of light. And there are two types of reflection. As we know that there are two types of reflection. Number one is regular reflection, and number two is irregular reflection. And irregular reflection is also known as diffused reflection. It is also known as diffused reflection. So today I am going to show you these two types of reflection, how this reflection takes place in our day-to-day life. So first of all, I am going to demonstrate you the irregular reflection, that is diffused reflection of light. Diffused reflection of light is that in this condition the light is not bounces back in a proper direction or in a certain direction. So I have a laser as a source of light. I will incident the light ray from this laser on the surface of the classroom. किसी भी surface पे इसका laser का light हम अगर डालें, है ना? Because the surface of the classroom is what? Rough. So here irregular reflection is taking place, and there is no reflection of this light which is observable or which we can see, है ना? हम लोग board पे भी अगर incident करें तो यहाँ पर भी ये एक रफ सरफेस को मिल रहा है, है ना? तो ये जो है यहाँ पर भी रिफ्लेक्शन जो हो रहा है वो कैसा हो रहा है? इरेगुलर और डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, है ना? नाउ व्हाट इज द कंडीशन फॉर रिफ्लेक्शन? अगर रिफ्लेक्शन ऐसे कंडीशन में हो रहा है ना, तो देन वी आर इंटरेस्टेड टू नो व्हाट इज द कंडीशन ऑफ रिफ्लेक्शन. रिफ्लेक्शन का क्या कंडीशन है? This plane is plane. This surface is plane or not? No. This surface is plane or not? No. Not enough plane, but polished. But I am saying this is a plane surface. And for the reflection, we need highly polished surface. Plane surface it must be plane, but
The another condition is what? It should be polished, है ना? On which the reflection can take place. So for this, I have a plane mirror as a polished surface, है ना? This is the plane mirror. All of you are familiar with this mirror, है ना? सभी को तुम लोग इस्तेमाल करते हो सुबह सुबह. This is the polished surface and I am using this surface for the reflection of light, है ना? To demonstrate how the reflection of light takes place in our day-to-day life, है ना? और using this demonstration, we will also know the laws of reflection, है ना? Using this demonstration, we will also come to know about the laws of reflection, है ना? तो सबसे पहले हम लोग reflection को देखते हैं. इस plane surface पे अगर हम light को incident करते हैं इस तरह से, है ना? तो देखो इसका reflection कहीं ना कहीं दिख रहा होगा तुम लोगों को, है ना? कहीं ना कहीं तुम लोगों को इसका reflection दिख रहा होगा, है ना? अभी इसके इंसिडेंट रे मीन्स इंसिडेंट रे को हम चेंज करेंगे तो उसका रिफ्लेक्टेड रे भी चेंज होगा, है ना? दिस इज द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट एंड द सरफेस इज हाईली पॉलिश्ड, दैट्स वाई द रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट इज टेकिंग प्लेस हियर, है ना? नाउ द क्वेश्चन इज व्हाट व्हाट आर द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. वन बाय वन यू हैव टू से वन बाय वन. यस से यू. Yes. Incident ray and normal ray, reflected ray all lies at the same. Yes. Means the point of incidence, the point of normal, and the point of refraction, and all these lie on the same plane, है ना? And the angle of incidence will be equals to angle of the reflection, है ना? Angle of incidence, that is angle I, will be equals to angle R. है ना? तो यहाँ पे जो है वी हैव टू नो अबाउट द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना? दिस इज आई एम इंसिडेंटिंग दिस लाइट रे ऑन दैट पॉलिश सरफेस, है ना? एज्यूम देयर इज अ नॉर्मल ऑन द इंसिडेंटिंग पॉइंट, है ना? कोई एक नॉर्मल है उस इंसिडेंटिंग पॉइंट पे, है ना? जिसको एज्यूम करना है हम लोगों को, है ना? तो द एंगल विच इज बिटवीन द नॉर्मल एंड द इंसिडेंट रे विल बी इक्वल्स टू द angle between normal and the reflected ray, है ना? Means अगर हम यहाँ पे एक normal इस तरह से assume करें इस टाइप से, है ना? तो जो angle ये incident ray के साथ बनाएगा और जो angle ये normal उस reflected ray के साथ बनाएगा वो कैसा होगा? Equal होगा. Study about the image formation, है ना? And we have two types of mirror, that is convex mirror and second one is concave mirror, है ना? Convex mirror and the second one is concave mirror, है ना? Now we have two mirrors, है ना? And the question is what? That we have to distinguish both those two mirrors, है ना? We have to distinguish them, which one is convex and which one is concave, है ना? Concave, convex, convex, concave. But how can we distinguish? How can we distinguish? The instruction is that you don't have to touch them. You have to only observe. Concave is हाँ, वो तुम ऑब्जर्व कर लोगे? लो दिखा रहे हैं तुमको हम. किस में? कॉन्वेक्स में डिमिनिश्ड इमेज बनता है. हाँ, नाउ आई एम गोइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड दैट हाउ कैन यू डिस्टिंग्विश दीज टू टाइप ऑफ मिरर्स, है ना? अभी दिखाएंगे स्क्रीन में ऑप्टेन होता है या नहीं होता है, ठीक है? ठीक है, तो हाउ कैन वी डिस्टिंग्विश द कन्वेक्स मिरर ऑलवेज फॉर्म अ डिमिनिश्ड इमेज नो मैटर वेयर द ऑब्जेक्ट इज केप्ट, है ना? कन्वेक्स मिरर ऑलवेज फॉर्म अ डिमिनिश्ड इमेज, है ना? एंड दिस इज अ कन्वेक्स मिरर, है ना? यू कैन सी दैट दिस कन्वेक्स मिरर
is able to form a diminished image of your whole classroom. है ना, जितने भी लोग हो तुम लोग, है ना, ये सारे का इमेज यहाँ पे बना दे रहा है ना. तो इस मिरर के बराबर तो किसी का साइज नहीं है, है ना, किसी का हाइट है क्या इस मिरर के बराबर, लेकिन सबका जो है ये बना दे रहा इमेज. इसका मतलब डिमिनिश्ड इमेज बन रहा है ना. अब बारी है किसका. मान लो मेरे हाथ में अगर आता ये कन्वेक्स मिरर पहले, तो हम बता चुके होते कि हाँ डिमिनिश्ड इमेज बना. तो चलो ये कनकेव कन्वेक्स हो गया तो दूसरा वाला कनकेव होगा, है ना. मान लो ये नहीं हमको ये हाथ में मिलता, तब क्या होता. नाउ वी हैव टू डिस्टिंग्विश दिस मिरर बाय प्लेसिंग आवर फेस इन बिटवीन द फोकस एंड द पोल ऑफ दिस मिरर. फॉर दैट यू हैव टू नो अबाउट द फोकल लेंथ ऑफ द मिरर, एंड द फोकल लेंथ ऑफ दिस मिरर इज 15 सेंटीमीटर, है ना. सो वी हैव टू एडजस्ट द ऑब्जेक्ट इन बिटवीन 15 सेंटीमीटर, है ना. अगर ऑब्जेक्ट और इस मिरर के बीच का जो दूरी है, डिस्टेंस है, वो अगर लेस देन 15 सेंटीमीटर होगा तो इमेज कैसा बनेगा, एक मैग्नीफाइड इमेज मिलेगा हम लोगों को, है ना. और वो इमेज कैसा होगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा, है ना. तो अभी देखो, कोई भी अपने चेहरे के सामने इसको ले जाके रखो, अब देखो, है ना. इसीलिए इस कनकेव मिरर का एक मेकअप किट में भी यूज होता है, जो कि वी आर गोइंग टू ऑब्जर्व द इमेज फॉर्मेशन इन केस ऑफ कनकेव मिरर. एंड इन केस ऑफ कनकेव मिरर वी हैव 6 केसेस, है ना, 6 केस है, 6 केस है जिसका इमेज फॉर्मेशन हम लोगों को कनकेव मिरर के इन फ्रंट में ऑब्जेक्ट को रखने से बनता है, है ना. एंड देयर आर 6 अनदर केसेस, है ना. तो सबसे पहले हम लोग इस मिरर होल्डर में इस मिरर को सेट करते हैं, है ना. और इस चार्ट पेपर में जो तुम लोगों को दिख रहा है ना, दिस इज़ द पोल, दिस इज़ द फोकस एंड दिस इज़ द सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना. एज द फोकल लेंथ ऑफ दिस मिरर इज 15 सेंटीमीटर, है ना, सो द फोकस पॉइंट इज 15 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम पोल, है ना. एंड द सेंटर ऑफ कर्वेचर इज 30 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम द पोल, ठीक है. उसको मेजरमेंट करके पहले से बना दिया गया है, ठीक है. तो अभी हम लोग उसको भी चेक कर लेंगे कि इमेज फॉर्मेशन अगर उस पॉइंट पे हो गया तो सही होगा, नहीं तो गलत होगा वो, है ना. अभी देखो, अभी हम लोग जो है इस मिरर को यहाँ पे सेट कर दिए. नाउ वी हैव कैंडल एज अ ऑब्जेक्ट, है ना, कैंडल है हम लोगों के पास ऑब्जेक्ट के रूप में, है ना. और इस ऑब्जेक्ट का जो है हम लोग इमेज फॉर्मेशन देखेंगे. फॉर द रियल एंड इन्वर्टेड इमेज, है ना, वी हैव अ स्क्रीन ऑन विच वी विल ऑब्टेन द इमेज, है ना. नाउ द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, है ना. तो वेन द ऑब्जेक्ट इज केप्ट एट इन्फिनिटी, वेयर विल बी द इमेज फॉर्म्ड, एट फोकस, है ना, एट फोकस. नाउ यू हैव टू प्लेस द स्क्रीन एट फोकस एंड यू हैव टू ऑब्जर्व आइदर द इमेज इज फॉर्मिंग और नॉट, है ना. प्लेस द स्क्रीन एट फोकस, इमेज विच इज फॉर्मिंग एट द फोकस, है ना. दिस इज द इमेज, दिस इज द रिफ्लेक्शन, है ना, ड्यू टू द लाइट देर इज अ रिफ्लेक्शन, है ना. दिस इज द इमेज, है ना, यू ऑल ऑफ यू कैन सी द इमेज विच इज फॉर्मस एंड द नेचर ऑफ द इमेज इज व्हाट, द साइज ऑफ द इमेज इज हाईली डिमिनिश्ड. सेकेंड केस ऑफ द ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी. नाउ पुट द ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी, है ना, एंड वेयर विल बी द इमेज फॉर्म्ड. बिटवीन सी एंड एफ, है ना. इमेज कहां बनेगा, बिटवीन सी एंड एफ. नाउ प्लेस द स्क्रीन बिटवीन सी एंड एफ एंड लुक. हाँ चलो ठीक है, हाथ को हटाओ, आ जाएगा वो, है ना. देखो इमेज, है ना, स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट. पुट द ऑब्जेक्ट एट सी, है ना. द पुट द ऑब्जेक्ट एट सी,
कहाँ पे बनेगा? एट सी, है ना, एट सी। और जो इमेज का साइज होगा वो कैसा होगा? सेम साइज का होगा। स्क्रीन को प्लेस करो सी पे, देखो बन रहा है या नहीं। विच इज फॉर्मिंग एट द सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना, एंड द साइज ऑफ द इमेज इज सेम साइज, है ना। वो जो है थोड़ा सा फ्लेम इधर उधर ब्लिंक पे रखेंगे हम लोग, बिटवीन सी एंड एफ। तो रखो इसको बिटवीन सी एंड एफ। और स्क्रीन कहाँ रहेगा, इमेज कहाँ मिलेगा? बियॉन्ड सी। देखो बियॉन्ड सी कहाँ बन रहा, थोड़ा सा और आगे इधर करो, हाँ है ना, ये देखो थोड़ा सा उधर शिफ्ट कर दो उसको, हाँ है ना, ये देखो इज द इमेज मीन्स पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, है ना। एंड अब इमेज कहाँ बनेगा? तो फोकस और पोल के बीच में रखा जाए, है ना। अभी देखो इमेज कैसा बनेगा, मैग्नीफाइड बनेगा, वर्चुअल बनेगा और इरेक्ट बनेगा, और बिहाइंड द मिरर बनेगा, है ना, स्क्रीन पर नहीं बनेगा, है ना। तो देखो इमेज कहाँ पे बन रहा है, फ्रॉम द इमेज इन केस ऑफ कन्वेक्स मिरर, है ना। एंड देयर आर टू केसेस इन कन्वेक्स मिरर, है ना, दैट इज बिटवीन पोल एंड इन्फिनिटी, एंड सेकेंड केस इज वॉट, एट इन्फिनिटी, है ना। तो एंड इन दिस केस द इमेज इज ऑलवेज फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर, दैट इज वर्चुअल एंड इरेक्ट इन नेचर, एंड द साइज ऑफ द इमेज इज वॉट, डिमिनिश्ड, है ना। इफ वी पुट द ऑब्जेक्ट बिटवीन पोल एंड इन्फिनिटी द इमेज विल बी फॉर्म्ड डिमिनिश्ड, एंड इफ यू विल पुट द ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी द इमेज विल बी हाईली डिमिनिश्ड, है ना। इन केस ऑफ पोल एंड इन्फिनिटी, है ना, इन केस ऑफ बिटवीन पोल एंड इन्फिनिटी द इमेज विल बी फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर इन बिटवीन पोल एंड इट्स फोकस, है ना। एंड इन केस ऑफ इन्फिनिटी द इमेज विल बी फॉर्म्ड एट बिहाइंड द मिरर एट फोकस, है ना। तो चलो देखो अब इसको ये वाला इतना दूर पे दिख रहा होगा ऐसा, है ना, ये वर्चुअल है, है ना, और डिमिनिश्ड इमेज है, है ना। नाउ द इमेज विल बी फेयर, है ना, लाइट का रिफ्लेक्शन की ओर। उस कैंडल को वहीं रहने दो, है ना, इसको भी यहीं रहने दो, इस दोनों मिरर को डाल दो। तो देयर इज द डेमोन्स्ट्रेशन हियर using which we can say that light always travels in a straight line. This is the source of light, as you know that. I am incidenting a light ray here, and you can see the light is traveling in a straight line. No matter how I am incidenting the light ray, I am changing the incidenting angle, but the path of the light does not change. है ना, ये change नहीं हो रहा ना, है ना। This is the demonstration that we can say that light always travels in a straight line, है ना। Now, as we know that refraction is the bending of light, है ना, as we know that refraction is bending of light, है ना। In this bottle there is water, है ना, and we know that the refractive index of water is what? 1.33, जो भी है, है ना, 1.5 से लेस होगा और 1 से ज़्यादा होगा, ऐसा है, है ना। तो 1.33 मान लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो है रिफ्रैक्शन होगा, है ना, तो लाइट रे को हम इंसिडेंट करवा रहे हैं, और तुम लोग जो है यहाँ से ऑब्जर्व कर सकती हो कि लाइट रे जो हम इंसिडेंट करवा रहे हैं उसका यहाँ से बेंडिंग हो रहा। वहाँ मत देखो, वो तो रिफ्रैक्टेड इमर्जेंट रे है ना, उसको हम दिखाएंगे अभी, है ना। यहाँ पर देखो कि लाइट का बेंडिंग कैसे हो रहा है ना, दैट इज रिफ्रैक्शन, है ना, ठीक है। अभी दिख रहा है ना, है ना। द काउज ऑफ रिफ्रैक्शन इज व्हाट, व्हाई लाइट बेंड्स, यस, द स्पीड ऑफ लाइट इज डिफरेंट इन डिफरेंट मीडियम, है ना। ये देखो, अब यहां से देखो रिफ्रैक्शन तो हो रहा है, हम इंसिडेंट कहां कर रहे हैं लाइट रे को, और वो निकल कहां रहा, देखो इमर्जेंट रे, है ना। तो द इंसिडेंट रे
and the emergent ray will be parallel to each other, and the distance between them is known as what? Lateral displacement. है ना? सभी को दिख रहा है? तो can we distinguish these two lenses? है ना? तो in this lens, है ना? If the lens is concave, the image formed in a concave lens is always diminished. And in the convex lens, the image formed, if the object is placed between its optical center and the focus, then the image will be enlarged. है ना? And this is the way to distinguish these two type of lenses. है ना? Now, we have to form the image one by one in both the case of lenses. है ना? First of all, we are using this convex lens. है ना? तो इस लेंस को हम लोग यूज कर रहे हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए. है ना? और अभी जो है पे है, है ना? और इमेज इसका कहां पर मिलेगा, कौन बताएगा? इमेज कहां पर मिलेगा? एट फोकस. है ना? एंड द इमेज विल बी रियल एंड इन्वर्टेड. है ना? द इमेज विल बी रियल एंड इन्वर्टेड. सो वी हैव टू पुट द स्क्रीन एट फोकस. द स्क्रीन एट 10 सेंटीमीटर बिहाइंड दिस लेंस एंड द इमेज विल बी फॉर्म्ड वर्चुअल एंड इरेक्ट एंड द नेचर ऑफ द मीन्स साइज ऑफ द इमेज विल बी व्हाट? हाईली डिमिनिश्ड. है ना? पॉइंट साइज का जो है वहां पे इमेज मिलेगा. ठीक है, तुम लोग सभी उसको देख सकते हो. बियॉन्ड 2f. Now the image will be formed where? 2F. Yes. Between F and 2F. Between F and 2F. है ना? Put the object at 2F. है ना? और अब object का जो है image कहाँ मिलेगा हम लोगों को? 2F पे. है ना? और ठीक है, और ये इमेज सेम साइज का इमेज बनेगा. है ना? रियल एंड 2F और ऑफ F के बीच में रख दो. देखो अब कहाँ इमेज बनता है, कहाँ बनेगा जी इमेज? बियॉन्ड C. देखो स्क्रीन को बियॉन्ड C लगा के. बियॉन्ड टू एफ. है ना? शोरगुल मत करो, यहाँ पे देखो. अब फोकस पे रखेंगे तो कहाँ बनेगा? कर्वेचर, ऑप्टिकल सेंटर के बीच में. है ना? इमेज कहाँ बनेगा? बिहाइंड द यस यस बिहाइंड द ऑब्जेक्ट. द इमेज विल बी फॉर्म्ड बिहाइंड द ऑब्जेक्ट एंड द नेचर ऑफ द इमेज विल बी व्हाट? वर्चुअल एंड इरेक्ट. है ना? अब इधर आ जाओ सब. अब तुम लोग इधर से देख लो इसको. कनकेव लेंस का जो फोकल लेंथ है वो कितना है? 15 सेंटीमीटर. है ना? तो आप हाँ नहीं, इसका 15 सेंटीमीटर है. है ना? ये 10 था इसका. ठीक है, कनकेव लेंस का जो ये फोकल लेंथ है वो कितना है? 15 सेंटीमीटर. है ना? नाउ वी हैव टू पुट द ऑब्जेक्ट इन बिटवीन ऑप्टिकल सेंटर एंड इन्फिनिटी. है ना? द इमेज विल बी फॉर्म्ड एट वेयर? कहाँ पे बनेगा? ठीक है, इमेज कहाँ पे बनेगा? एफ पर नहीं बनेगा, सी एंड एफ के बीच पे बनेगा. है ना? और इमेज कैसा बनेगा? वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगा. है ना? जो कि हमको इसी लेंस पे दिखेगा वो. जाओ इन्फिनिटी पे. अभी देखो कहाँ बनेगा इमेज? ठीक है, अभी देखो जो इमेज दिख रहा होगा कुछ इस तरह का, पीछे इतना दूर दिख रहा होगा. F पर. है ना? यहाँ पे दिख रहा होगा. है ना? ठीक है, तो ये सारा इमेज फॉर्मेशन हम लोग देख लिए कनकेव. ठीक है, अब इस ग्लास स्लैब में हम लाइट इंसिडेंट करेंगे तो उसी तरह रिफ्रैक्शन होगा जिस तरह से वहाँ पे दिखा रहे थे हम. है ना? क्या? हाँ, तो बेंड तो वही तो बोल रहे हैं, रिफ्रैक्शन होगा. ठीक है,
ठीक है। तो यहाँ पर जिस तरह से वहाँ पे एक इमर्जेंट रे निकल रहा था, इससे भी एक इमर्जेंट रे निकलेगा और इंसिडेंट रे और दोनों के बीच में कैसा होगा, एक दोनों पैरेलल होगा एक दूसरे से और कैसा होगा, वो दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगा वो लेटरल डिस्प्लेसमेंट होगा, है ना। अभी जैसे देखो, अभी ऐसे लगा रहे हैं, ठीक है, ऐसे जा रहा, अभी देखो ग्लास लगा दिए, उसका चेंज हो गया प्लेस, है ना, देखो, ठीक है।